हेलो एवरीवन, मैं आकर्ष श्रीवास्तव आज आपको बताने वाला हूँ सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर की वायरिंग के बारे में। सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर वायरिंग बताने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। जैसे कंप्रेसर में 3 टर्मिनल होते हैं, सी, एस और आर। सी मतलब कॉमन, एस मतलब स्टार्टिंग, आर मतलब रनिंग। इसी में हमें बिजली कनेक्शन देने रहते हैं। ये हमेशा इसी फॉर्म में नहीं रहते हैं, इसे हमें मल्टीमीटर से ज्ञात करना रहता है। अगले वीडियो में मैं आपको CSR ज्ञात करना बता दूंगा। हमारा अगला इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है रिले। रिले का वर्क होता है कंप्रेसर को स्टार्ट करना तथा जब मोटर 85% की गति प्राप्त कर ले तब स्टार्टिंग को अलग कर देना, स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग कर देना। आता है फिर हमारा ओवरलोड प्रोटेक्टर यानी OLP। ये हमेशा कॉमन में लगा होता है और कॉमन में हमेशा न्यूट्रल कनेक्शन ही दिया जाता है और रनिंग में फेज कनेक्शन। OLP जो होता है हमारे कंप्रेसर को ओवरलोड से बचाता है। जब हमारा कंप्रेसर गर्म हो जाता है तो ये ट्रिप कर जाता है, जिससे हमारे कंप्रेसर को न्यूट्रल नहीं मिलता है और कंप्रेसर बंद हो जाता है। और फिर जब कंप्रेसर ठंडा हो जाता है तब ये इसकी सर्किट जुड़ जाती है और न्यूट्रल कंप्रेसर तक जाने लगता है। अगला हमारा इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट का वर्क होता है टेम्परेचर कंट्रोल करना जैसे, और इसका जो सेंसर है ये हम एवोपरेटर पे सेट करते हैं। थर्मोस्टेट को जब हम किसी टेम्परेचर पे सेट करते हैं और रेफ्रिजरेटर का तापमान जब उस टेम्परेचर तक पहुंच जाता है तब ये हमारी सर्किट ब्रेक कर देता है, जिससे फेज हमारा कंप्रेसर तक नहीं जा पाता है और हमारा कंप्रेसर बंद हो जाता है। फिर जब एवोपरेटर का रेफ्रिजरेटर का तापमान बढ़ता है तो इसकी सर्किट जुड़ जाती है, जिससे हमारा फेज कंप्रेसर तक जाता है और कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है और मैकेनिकल सिस्टम चलने लगता है। ये हमारा है डोर बल्ब यानी लैंप। ये रेफ्रिजरेटर के अंदर रोशनी उत्पन्न करता है और डोर स्विच जब हमारा रेफ्रिजरेटर का दरवाजा बंद रहता है तो ये बल्ब को बंद कर देता है। तो आइए देखते हैं सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर की वायरिंग के बारे में। मेन सर्विस या फिर मेन बोर्ड से हमारे 3 तार आते हैं। एक होता है रेड वायर, ब्लैक और ग्रीन। रेड वायर जो होता है ये फेस का तार होता है और ब्लैक तार जो होता है ये हमारा न्यूट्रल का होता है और जो हरा वायर होता है ये अर्थ का होता है। तो देखते हैं हम। फेस सबसे पहले आता है और सीधे चला जाता है थर्मोस्टेट में। थर्मोस्टेट समांतर क्रम में होता है। इसके दूसरे साइड से ही फेस निकल के चला जाता है हमारे रिले में, जो कि सीधे रनिंग को करंट देती है और जब कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है तो स्टार्टिंग को अलग कर देती है, जिससे हमारा कंप्रेसर चलता रहता है। तो अब कंप्रेसर को चलने के लिए न्यूट्रल की भी आवश्यकता होती है। तो हमारा जो ब्लैक तार आता है ये सीधे चला जाता है हमारे कॉमन में यानी OLP में चला जाता है सीधे, जिससे हमारे कंप्रेसर को फेस और न्यूट्रल दोनों मिलने लगते हैं और हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है। और जब कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है तो हमारा मैकेनिकल सिस्टम चलने लगता है, जिससे हमारे रेफ्रिजरेटर के अंदर कूलिंग होने लगती है। तो अब देख लेते हैं डोर बल्ब और डोर स्विच के बारे में। थर्मोस्टेट के ठीक पहले से हम एक वायर लेते हैं जो सीधे हम बल्ब को दे देते हैं, जो हमारा फेस पहुंचाने का काम करती है बल्ब तक। अब बल्ब को जलने के लिए न्यूट्रल की भी आवश्यकता होती है, तो हम सीधे कॉमन पॉइंट से इसको न्यूट्रल लेकर दे देते हैं बल्ब को, जिससे हमारा बल्ब जल जाता है। और उसी न्यूट्रल वायर पर हम डोर स्विच लगा देते हैं, जिससे कि दरवाजा अगर बंद रहे तो हमारा बल्ब बंद हो जाए। तो यही हमारी सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर की वायरिंग है। मैं आगे भी ऐसे ही रेफ्रिजरेटर से संबंधित, RAC से संबंधित, HVAC से संबंधित वीडियो डालता रहूँगा। और आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो इसको प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।